वो नमक डाल दिया होगा इंजन के अंदर, आप नमक डाल के इंजन में देखिए जंग लगा हुआ है। और ये कितना मिट्टी है भाई इंजन में। छोटू बाइक पॉइंट खजूली से ये है मेरे पास हीरो कंपनी का स्प्लेंडर प्लस बाइक। और बाइक से इंजन से एक अजीब सा साउंड आ रहा है। नॉर्मल अगर हम यहाँ पे बात कर ले तो देखिए बाइक को हम यहाँ पे इग्निशन ऑन किए, बाइक को अभी हम कर रहे हैं स्टार्ट। देखिए बाइक स्टार्ट है, इंजन से कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। देखिए अभी इंजन से कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, कुछ भी साउंड नहीं। लेकिन बाइक को जैसे फर्स्ट गियर डाल के क्लच छोड़ेंगे तो उस टाइम इंजन से घर घराने का अजीब साउंड आ रहा है, जैसे लग रहा है कि भाई इंजन के अंदर कोई चीज टूट रहा है। आप लोगों को पहले हम साउंड सुना रहे हैं यहाँ पे। लिए कि बाइक के इंजन से किस तरह से एक अजीब सा घरघराहट का काफी ज्यादा नॉइज आ रहा है। जैसे लग रहा है कि भाई क्लच चैम्बर में कोई चीज टूट रहा है या फिर मैग्नेट के अंदर कोई चीज टूट रहा है। क्रैंक के ही ऐसा खराब होने की वजह से बाइक से इंजन से ऐसा साउंड आता है। तभी मैं फर्स्ट टाइम 2 स्टेप चेकअप करूंगा। कस्टमर बोला कि भाई एक बार इसका किक भी जाम हो गया था। अगर यहाँ पे देखा जाए ना तो अभी एक बार मैं क्लच सेट से ओपन करके चेक कर लेता हूँ। और ड्राइविंग टाइम जब मैं बाइक को थोड़ा भी क्लच दबा देता हूँ तो साउंड रिमूव हो जाता है। दूसरा मेथड है क्लच के अंदर क्या इशू है। तब तक आप लोग चैनल पर नए हैं तो भाई को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। चलिए फटाफट से बाइक का क्लच चैम्बर को करते हैं। तो गाइस देखिए बाइक का क्लच चैम्बर ओपन कर लिए। क्या 2 एयर बाइक को रखने से बाइक के इंजन में ऐसा प्रॉब्लम आ सकता है भाई, हमने सोचे भी नहीं थे। इधर देखिए देखिए जंग लगा हुआ है। और इंजन में भाई कोई बालू डाल दिया या डस्ट डाल दिया, देखिए खर खर कर रहा है। देखिए जैसे लग रहा है भाई कोई चीज घिस स्क्रेच कर देगा। कोई फाइबर पर डाल के इसको रगड़ेंगे तो स्क्रेच आ जाएगा। अगर क्लच चैम्बर में देखा जाए तो यहाँ पे देखिए, ये देखिए कितना मिट्टी है भाई इंजन के अंदर। क्या आपने देखे थे इस तरह का मिट्टी? हमने तो भाई कभी नहीं देखे थे। मान लीजिए इंजन सीज मारता है तो भाई इस तरह का मिट्टी तो नहीं बन जाता है। इसी पे बाइक ड्राइव हो रहा था। देखिए या तो इसमें लोकल इंजन ऑयल का यूज किया है। फिलहाल लोकल इंजन ऑयल भी रहेगा तो भाई इस तरह से मिट्टी तो नहीं जमा। देखिए बालू, पूरा बालू बालू है। कच कच कर रहा है, जैसे बोलते हैं ना भाई कुछ चीज कच कच करता है, उसी तरह से यहाँ पे कच कच कर रहा है। अगर देसी भाषा में बोले तो देखिए यहाँ पे देखिए इंजन के अंदर से भाई किस तरह से बालू निकल रहा है। अभी चलिए फटाफट से क्लच के सभी पार्ट को करते हैं ओपन। और देखिए ये जो हमारा क्रैंक वेट है रोटरी पंप, इसको ओपन किया तो भाई अंदर वाले एरिया में तो बालू नहीं है, लेकिन बाहर वाले एरिया में काफी डस्ट जमा है। मुझे 100% डाउट है या तो भाई ऐसा भी क्या कोई दुश्मनी निकालता है, हमने सोचा नहीं था। गेज को खोल करके यहाँ से कोई डस्ट डाल दिया है, जो कि यहाँ पे देख रहे आके चिपक गया है। बाइक 2-3 ईयर से घर के पार्किंग में रखा हुआ था और ये इधर देखिए निचले सतह ने आके जम गया था। 100% मुझे डाउट है गेज खोल करके भाई कोई दुश्मनी निकालने के लिए यहाँ से डाला है, क्योंकि वो डस्ट जमा है वो इसी एरिया में ज्यादा जमा है। और इंजन ऑयल भी जब चैम्बर लगा रहेगा तो हम लोग यहाँ से डालते हैं तो डायरेक्ट क्रैंक वेट पे आता है। तो मुझे ये फटाफट से बाकी सभी स्पेयर को करते हैं ओपन। इधर देखिए क्रैंक वेट वाले एरिया में जंग लगा हुआ है भाई। अभी इसमें मुझे लग रहा है इधर देखिए इस एरिया के अंदर भी है जमा हुआ है कीचड़, बालू बालू है, पूरा कच कच कर रहा है, चिप चिप कर रहा है। जैसे लग रहा है भाई कि धूल मिट्टी ने इंजन टाइट हुआ है। और यही डस्ट इस सब एरिया में रहता तो यहाँ पे भी डस्ट लगा रहता, लेकिन अंदर के एरिया में जो भी इसके अंदर कचरा है वो हमारे बाहर की फेस में है। क्लच हाउसिंग में मैं आपको एक सच्चाई दिखा रहा हूँ। अब देखिए हाउसिंग का एक एक दांता इसका कटा हुआ है और इसी सब के बीच में गैपिंग है। देखिए हम जंग, ये देखिए ये देखिए इधर देखिए ना आप लोग खुद से। इस इंजन ऑयल जमेगा तो अपना एक लेयर बनाएगा, लेकिन भाई इंजन ऑयल तो नहीं जमा है। जितना ही दांता पे अगर इस सेंटर में जो भी दांता आया है उस सबको ये बर्बाद कर दिया है। बाकी इधर कोई चीज नहीं जमा है, लेकिन मुझे तो 100% डाउट है कि भाई ऊपर से कोई चीज डाला हुआ है। बाकी इधर के दांता में देखिए प्रॉपर नया है, दांता इधर प्रॉपर नया है, लेकिन जो दांता हमारे इंजन ऑयल गेज के सामने में आया है वो दांता के ऊपर इसका लेकर बैठ गया है। भाई मुझे लग रहा है इसमें जंग लगाने के लिए नमक डाल दिया है, क्या चीज डाला है मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है। बाकी इधर का आप सरफेस देखिए क्लीन है, इधर का सरफेस देखिए जंग लगा है।
जंग लगने में किसी का हाथ है तो वो रहता है सबसे ज्यादा नीमक। और इधर भी जाम हुआ था इसी के वजह से, क्योंकि इसके अंदर जंग वंग लगा होगा काफी, तो इंजन जाम हो गया होगा। ये हमारा रहा प्राइमरी ड्राइव गियर पिनियन। ड्राइव गियर पिनियन देखिए चटक गया है पूरा, एक एक दांता इसका घिस गया। भाई अब आप बताइए कि इस तरह से कोई क्या दुश्मनी निकालता है। यहाँ पे इसका टाइमिंग नहीं बन रहा है प्रॉपर, ये आ नहीं रहा है, इसमें गैपिंग हो गया है काफी ज्यादा। इसके अंदर फ्री प्ले नहीं होना चाहिए, और यही फ्री प्ले ज्यादा होने की वजह से क्लच आ रहा है घरघराहट का साउंड। और आप लोग लाइव प्रूफ भी देखे थे भाई इसका किस तरह से हालत खराब हो गया है। देखते हैं दोनों नया डालेंगे साउंड 100% रिमूव होगा। लेकिन भाई क्या कोई इस तरह से हरकत कर सकता है, आप लोग कमेंट कीजिए। आज अब देखिए बाइक का हम जो भी स्पेयर ओपन किए थे सभी को हमने परफेक्ट अच्छा से क्लीन कर लिया यहाँ पे। शायद मुझे लग रहा है कि 110% इस इंजन के अंदर नीमक का ही यूज किया गया भाई, क्योंकि कस्टमर जिस हिसाब से मुझे बताया है इसी के साथ भाई ऐसे दुश्मनी आप लोग नहीं निकालिए। बाकी इंसान को तो भाई सारा काफी, आप लोगों को खुद पता चल गया होगा भाई गाड़ी उसको क्या बिगाड़ा भाई। पर्सनली दुश्मनी तुम पर्सनली भाई सोल्व करो ना, गाड़ी से क्या तुम दुश्मनी सोल्व कर रहे हो भाई। जो इसके इंजन के अंदर तुम डाल दिए हो नीमक, 100% मैं श्योर हूँ कि इसके अंदर नीमक का ही यूज किया गया है, क्योंकि भाई एक नीमक डालने से इंजन का इस तरह से स्पेयर खराब हो सकता है। और जितना एरिया में नीमक गया है, और देखिए जितना एरिया में नीमक गया है उतना ही एरिया में स्पेयर खराब है। बाकी भाई इसके अंदर तो और भी दांता है और भी खराब हो सकता था। इधर का देखिए दांता प्रॉपर नया जैसा लग रहा है। बाकी जो है हाउजिंग इस सरफेस में टाइट है ना, इसी सरफेस में यहाँ पे जितना दूर ये नीमक का जो आया है खराब हो गया। बाकी इधर भी दांता तो इधर भी खराब हो सकता था, अगर इंजन एल गड़बड़ रहता तो इधर भी खराब हो जाता, लेकिन नहीं, सिर्फ इसी सरफेस में खराब हुआ, ऊपर के एरिया ने। तो एक छोटा सा आप लोगों का गलती और कस्टमर को इतना भारी नुकसान। दुश्मन को भी भाई इस तरह से आप लोग नहीं कीजिए भाई। बाइक क्या बिगाड़ते, इमरजेंसी में भाई काम आ जाता, आप ही को हेल्प आ जाता। वो एयरसिस बाइक का ओनर है वो बाहर रहते हैं, अगर मान लीजिए आप ही के फैमिली में किसी को प्रॉब्लम आया रहता तो फिर बाइक का तो हेल्प हो सकता था ना। बाकी किस वजह से वो नीमक डाल दिया होगा इंजन के अंदर। आप ये हमारा रहा हीरो का जेन 1 प्राइमरी ड्राइव गियर पिनियन, जिसको हम लोग जीपीडी पिनियन बोलते हैं। अभी इस बाइक के अंदर मैं जीपीडी पिनियन रिप्लेस करूंगा, और दोनों का आप दांता डिफरेंट देखिए भाई, दोनों ने आप खुद डिफरेंट देख लीजिए। देखिए किस तरह से इसके साथ स्कैम किया है नमक डाल के इंजन में। और कस्टमर जो कुछ मैकेनिक भाई के पास गया तो वो बोला इंजन खोलना पड़ेगा आपको। वीडियो के अंदर हम भी बताए थे कि भाई मुझे लग रहा है इस बाइक का इंजन ओपन होगा, क्योंकि इंजन के अंदर बिल्कुल बुरी तरह से साउंड आ रहा था, लेकिन क्लच के साइड से साउंड आ रहा था। तो हमने सोचा भाई एक बार क्लच चैम्बर ओपन करके देख लेते हैं, उसके बाद आगे का प्रोसेस होगा। यहाँ पे ये रहा हमारा क्लच हाउजिंग, अभी डलेगा इसके अंदर हाउजिंग असेंबल ही नया। ये हमारा है क्लच हाउजिंग असेंबल, जो कि हीरो का जेन्युइन है, और ये स्प्लेंडर प्रो का है। स्प्लेंडर प्रो के अंदर एक क्लच प्लेट अल्टरनेट सेटिंग होता है। फिलहाल इससे कोई डिफरेंट नहीं है। हाउजिंग कटोरा का हाउजिंग ऑल असेंबली का प्राइस आया है 1135 रुपया, और दोनों हाउजिंग में भी आप यहाँ पे खुद डिफरेंट देख लीजिए। ये स्प्लेंडर प्लस का है, ये प्रो का हाउजिंग है, इससे कोई डिफरेंट नहीं। बाकी इधर हाइट वेट सब सेम रहता है, दोनों इंस्टॉल हो जाएगा। बाकी आप दोनों का दांता खुद आप देखिए इधर किस तरह से दोनों के दांता में डिफरेंट है। बस एक छोटा सा आप लोगों का गलती और कस्टमर को हो गया भारी नुकसान। इसका बूस्ट वार्सल सब परफेक्ट सही है। अब चलिए इसको यहाँ पर करते हैं सेटिंग। अभी देखिए बाइक के अंदर क्लच प्लेट नया इंस्टॉल करना पड़ा, क्योंकि क्लच प्लेट बिल्कुल बुरी तरह से खराब हो गया था। क्योंकि भाई जब ये इंजन के अंदर नीमक गया उसके बाद बाइक कुछ देर चला तो है, और आप देखे थे वीडियो के फर्स्ट में कि किस तरह से भाई दाने दाने इंजन से निकल रहा था और खर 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 कर रहा था। तो वो भाई हम आपको बोले थे कि बालू वालू है, लेकिन भाई पूरा खोलने के बाद पता चला कि इसके अंदर बालू नहीं है, डस्ट नहीं है, इसके अंदर से निकल रहा है भाई नीमक। तो गाइस देखिए बाइक का क्लच का काम मेरा फाइनल हो चुका है कंप्लीट। और ये रहा हमारा क्रैंक वेट यानी क्रैंक बैलेंसर। इसको देखिए हमने परफेक्ट जो भी यहाँ पर नमक उमक लगा था सभी को अच्छा से हमने रैपर की मदद से क्लीन किया, यानी कि सरेस कागज की मदद से। चलिए हम इस नट को प्रॉपर यहाँ पर कर देते हैं टाइट। देखिए क्लच का काम हो गया मेरा फाइनल कंप्लीट। ये रहा हमारा स्किन फिल्टर यानी कि सक्शन फिल्टर को भी हम परफेक्ट अच्छा से क्लीन कर लिया। चलिए अब यहाँ पे करते हैं इसको सेटिंग। ये हमारा रहा फाइनली क्लच चैम्बर। पहले यहाँ पे देखिए थे किस तरह से जंग वंग लगा था, खरखर खरखर कर रहा था। वो जो मेन जो उसके अंदर जो देखे थे आप, मुझे तो लगा फर्स्ट में कि रस्ट है, लेकिन रस्ट नहीं था, वो कुछ और ही था। और ये हमारा आ गया क्लच ठेसी। अब चलिए फटाफट से इसको करते हैं सेटिंग। गाइस देखिए बाइक का तो काम मेरा फाइनल हो गया कंप्लीट। अब चलिए फटाफट से करते क्या, सर्विस रैम्प को करते हैं डाउन, और देखते हो बाइक को स्टार्ट करके गियर लगा के फिर से क्लच छोड़ते हैं। क्या वो इंजन से जो साउंड आ रहा था ही आने का अजीब सा साउंड आ रहा था, वो साउंड आ रहा है या फिर रिमूव हो गया। से एक छोटा नमक डालने से इंजन के यहाँ से भाई इस तरह से डाल दिया था इंजन के डिपस्टिक में नमक, और फिर हो गया था इंजन के अंदर सीन। तो कभी भी आप लोग भाई इस तरह का मजाक नहीं कीजिए कि बाद में कस्टमर को या फिर गाड़ी ओनर को इतना भारी लॉस लग सके।
और इंजन के अंदर नमक डालने के बाद देख लिए क्या रीजन हुआ। संजोग बस था कि भाई बाइक लगा हुआ मैं डाल के, वैसे भी आपको पहले ही बताया कि बाइक जो है 2-3 ईयर से घर के अंदर पार्क किया था, तो पार्किंग टाइम ही डाल दिया, तो जहाँ जहाँ नमक गया था वो सभी एरिया जो अंदर से खोखला हो गया था। फिर उसके बाद स्पेयर रिप्लेस किए। बट अगर मान लीजिए अभी इसमें नमक डाल दिया, फिर बाइक स्टार्ट हुआ, तो फिर वो इंजन ऑयल में घुल मिल जाएगा, तो फिर वो इंजन का और पार्ट नुकसान करेगा। लेकिन बाइक लगे हुए था, उसी टाइम में डाला, अब फिर वो बाइक ज्यों का त्यों रह गया। ये 2 स्पेयर हम रिप्लेस किया और दोनों स्पेयर का आप हालत देख रहे हैं किस तरह से बैन बजा पड़ा है। को हम कितना भी आप देखिए आगे पीछे किए, अब इंजन से बिल्कुल भी नॉइज नहीं आ रहा था। अगर आप लोग के बाइक में अगर इंजन से ही आने से साउंड आ रहा है, उस टाइम आपको समझ जाना है कि आपके बाइक का जीपीडी पिनियन खराब हो गया है। फिलहाल इस बाइक में जीपीडी पिनियन यानी प्राइमरी ड्राइव गियर पिनियन के साथ साथ क्लच हाउसिंग का भी इसका बैन बज गया था, दोनों एक साथ रिप्लेस किए। साउंड तो हमारा शॉर्ट आउट हो गया, इंजन के अंदर से बिल्कुल भी नॉइज नहीं आ रहा है। बट भाई जो भी ये काम किया है ना, वो सही नहीं किया है भाई, मैं अभी बोल रहा हूँ वो सही नहीं किया है। बाकी आप लोग क्या कहना चाहते हैं फिर लोग कमेंट करके बताइए कि भाई बाइक उसका क्या बिगाड़ रखा था। अब आप अपने दोस्त से बच के रहिएगा। सीन जो हुआ ना बाइक के अंदर वो दोस्ती में हुआ है, जो कस्टमर मुझे साफ साफ बताया है कौन डाला है कैसे डाला है। लेकिन भाई अपने ही जब दुश्मन बन जाते हैं तो दूसरे को क्या कहना। तब तक के लिए इतना ही, तो मिलते हैं फिर से हम आप लोग के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।